दोस्तों सबसे पहले हम गूगल पे आएंगे। उस पर हम सर्च करेंगे माई स्टैंड साउंड इफेक्ट। दोस्तों जैसे हम इस पर माई स्टैंड साउंड इफेक्ट सर्च करते हैं, हमारे सामने ऐसी एक वेबसाइट आएगी, इसे हम ओपन करेंगे। दोस्तों ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे सामने कई सारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। अब इसे दोस्तों क्या करना है हमें, मान लीजिए ये सारे साउंड इफेक्ट मिक्स हैं, हमें एक कैटेगरीज वाइज देखनी है। उसके लिए कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको ये यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा होगा 3 डॉट वाला, इस पे जाएंगे। इस पे आने के बाद दोस्तों कैटेगरीज का एक ऑप्शन दिख रहा है आपको मैं बता दूँ, ये कैटेगरी का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इस पे जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ से आप देख सकते हो कई सारी यहाँ पे कैटेगरीज आपके सामने आ चुकी हैं। आप किसी भी कैटेगरी में जाएंगे, हम वायरल पे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे कितने सारे हमारे सामने साउंड इफेक्ट आ चुके हैं, यहाँ पे आप सुन सकते हो। एक दो मैं आपको साउंड सुन के दिखाऊंगा। अब दोस्तों आपने ये सुन लिया, अब इसे हम डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों। इसके नाम के पास आपको एक क्लिक करना है, तो इसके अंदर आप चले जाओगे। इस पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड MP3। यहाँ से हम इसे डाउनलोड करेंगे और आपके साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएंगे। अब दोस्तों आपको मैं एक दूसरी वेबसाइट दिखा दूँ, इसे हम बैक करेंगे दोस्तों। इसे बैक करने के बाद आपको मैं दूसरी वेबसाइट दिखाने जा रहा हूँ। वो भी वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आप उससे बहुत ही आसानी से डाउनलोड बैकग्राउंड म्यूजिक कर सकते हो। उसका नाम है दोस्तों pixabay.com म्यूजिक। फ्री डाउनलोड MP3 में जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ पे आप जा सकते हैं, तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, pixabay.म्यूजिक सर्च करने के बाद हम थोड़ा सा नीचे आएंगे दोस्तों। नीचे आने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आपको वेबसाइट दिख रही होगी पिक्साबे वाली, इस पे जाएंगे दोस्तों। अब आपको क्या करना है, पहले तो आपको नो कॉपीराइट म्यूजिक में जाना दोस्तों। आप यहाँ से नो कॉपीराइट म्यूजिक उठा सकते हैं, जो भी अपनी बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाहते हो वीडियो में, आपको यहाँ से कोई भी डाउनलोड करना है और आप अपनी वीडियो में लगा सकते हो। आप सुन भी सकते हो दोस्तों, इसे यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो, इसमें कोई कॉपीराइट नहीं है दोस्तों। अब इसमें आपको साउंड इफेक्ट चाहिए, तो साउंड इफेक्ट के लिए भी यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है साउंड इफेक्ट का, इसमें आप जाके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हो, इस पर कोई कॉपीराइट नहीं है दोस्तों। अब दोस्तों आपको क्या करना है, हम जैसे मान लीजिए लेटेस्ट देखना चाहेंगे साउंड इफेक्ट, लेटेस्ट आ जाएंगे हमारे पास, ट्रेंडिंग में जाएंगे तो ट्रेंडिंग वाले आ जाएंगे तो सुन सकते हैं। कई सारे साउंड इफेक्ट हैं यहाँ पे, आप ले सकते हो, इससे कई सारे बैकग्राउंड म्यूजिक ले सकते हो, नो कॉपीराइट म्यूजिक ले सकते हो। अब दोस्तों उसके बाद आपको लास्ट वाली जो मैं आपसे बोल रहा था, जो गूगल ने प्रोवाइड की है, यूट्यूब का है, वो उसमें क्या है, उसमें मैं बताने जा रहा हूँ दोस्तों। हम पहले गूगल पे आएंगे, उसके बाद हम यहाँ पे सर्च करेंगे यूट्यूब डेस्कटॉप साइट। हम अपने यूट्यूब को डेस्कटॉप मोड पे खोल लेंगे, ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों जैसे हमारा यूट्यूब डेस्कटॉप साइट ओपन हो जाएगा, थोड़ा सा जूमिंग करेंगे इसकी, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है थोड़ा हमें दोस्तों, ऑडियो लाइब्रेरी। जो ऑडियो लाइब्रेरी का ऑप्शन है दोस्तों, इसमें आपको क्या है, गूगल का ही ये एक ऑडियो लाइब्रेरी है, जिसमें गूगल कहता है कि हम इसे कोई क्लेम नहीं देंगे, आप यहाँ पे अपना बैकग्राउंड म्यूजिक जोड़ सकते हो अपनी वीडियो के लिए। क्योंकि दोस्तों इस ऑडियो को लाइब्रेरी को यूट्यूब ने ही बनाया है, गूगल ने बनाया, तो वो क्लेम क्यों देगा। तो इस पे हम जाएंगे, इस पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे साउंड इफेक्ट पे हम क्लिक करेंगे। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब क्या करना है हमें, यहाँ पे अगर देगी दोस्तों कई सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं, हमको भी इसमें भी कैटेगरीज बैच चाहिए, तो हम यहाँ पे जाएंगे सर्च और फिल्टर। इस पे जाने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हो कैटेगरी का, इसमें भी एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों। आपको जो ऑप्शन मिल रहा हो कैटेगरी का, जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आप कई सारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट ले सकते हो। जिस पे हम क्लिक कर देंगे दोस्तों, वो साउंड इफेक्ट आपके सामने आ जाएंगे। जैसे हम हॉरर करेंगे दोस्तों, तो हम यहाँ पे अप्लाई कर दिया दोस्तों। अब यहाँ पे आपके सामने साउंड इफेक्ट आ सकते हैं दोस्तों।